दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, चैनल में आप सबको खुश आमदेद। मैं स्टार्ट करूंगा एक अपॉलॉजी के साथ। एक महीना मैं गायब रहा। ना सिर्फ मैं एक महीना गायब रहा बल्कि मैंने अपना वादा भी तोड़ दिया जो मैं कह रहा था कि पाकिस्तान जाके मैं रेगुलर व्लॉगिंग करूंगा। लेकिन मेरे ख्याल में ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि मैं अभी तक एक्सपीरियंस्ड व्लॉगर या यूट्यूबर नहीं बना, इसलिए कि मैं कंटिन्यूसली अंडर एस्टिमेट कर देता हूँ कि कितना टाइम लगेगा किसी एपिसोड के बनाने में। मुझे इस चीज़ का थोड़ा सा अंदाज़ा था, लिहाजा मैंने ये सोचा था कि मैं पाकिस्तान जाके जितनी वीडियो हर रोज़ बनाया करूँगा उसको मैं उसी तरह पोस्ट कर दिया करूँगा और उस सीरीज़ का नाम मैं रखूँगा पाकिस्तान रॉ एंड अनकट। लेकिन फिर वो पहले दिन जब मैंने रिकॉर्डिंग की तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो इतनी कट एंड पेस्ट टाइप की जॉब होती कि वो आप लोग बिल्कुल एंजॉय ना करते। तो लिहाजा मैंने अपना ही जो सोचा था कि रॉ एंड अनकट सीरीज़ करूँगा, उसको तो सबसे पहले दिन ही मुझे समझ आ गई कि वो प्रॉबली पॉसिबल नहीं होगा। मसला ये था कि मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं था। एक तो मैं एज अ टूरिस्ट गया नहीं था पाकिस्तान। मेरा कोई इरादा तो नहीं था कि मैं जाके डिफरेंट जगह और साइट सीइंग करूँ और चीज़ें देखूँ। मेरा प्राइम इरादा जो था वो एक दो काम थे मुझे पर्सनली, और फिर उसके बाद मैं अपने सारे पुराने दोस्तों से मिलना चाहता था। उनके साथ बैठ के टाइम गुजारूं मैं और गपशप लगाएं। उसके अंदर दो प्रॉब्लम्स हैं। एक तो ये कि जी आप जब एक लार्ज ग्रुप में बैठे हुए हों तो मेरे ख्याल में एथिकल नहीं होगा हम अपनी प्राइवेट गपशप जो है वो एक पब्लिक फोरम पे डाल दें। दूसरा जो है, तो अगर उसकी इजाज़त मिल भी जाती तो आप यकीन करें जब मैं अपने पुराने दोस्तों से मिलता हूँ और स्पेशली जब वो हॉस्टल के हमारे IBA हॉस्टल के जो दोस्त हैं, तो वो गुफ्तगू जो है वो किसी भी तरीके से पोस्ट करने के काबिल नहीं है। यानी उसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दूं कि जैसे अगर कोई ट्रैफिक में लेन्स में और ट्रैफिक के रूल्स का वो करते हुए फॉलो करते हुए और बड़े तरीके से आप जा रहे हैं, हम दोस्त आपस में जैसे ही मिलते हैं तो वो फौरन से ऑफ रोडिंग स्टार्ट हो जाती है जनाब। सड़क वड़क से सब उतरते हैं, देयर इज नो रूल्स नथिंग, धूल उड़ रही है जनाब, गप्पें लग रही हैं। तो दैट्स द बेस्ट एग्जाम्पल दैट आई कैन गिव यू। और इंतहाई इनफॉर्मल लैंग्वेज होती है हमारी। आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कितना बिल्कुल ही बच्चे बन जाते हैं हम। वी गो बैक टू दोज 22-23 ईयर्स की एज में जब हम उधर थे। तो सब के सब अभी जो है तो बहुत ही रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पे, बहुत ही माकूल लोग, एक पब्लिक पर्सोना आदमी की होती है। लेकिन जब हम आपस में दोस्त सारे के सारे मिलते हैं तो बिल्कुल सारे पर्दे वर्दे हट जाते हैं और वी गो बैक टू दैट सेम टाइम। तो मेरे ख्याल में वो गुफ्तगू जो है वो किसी भी तरीके से पोस्ट करने के काबिल नहीं थी। तो बहरहाल पाकिस्तान का बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिप रहा, बहुत ही ज़्यादा मैंने एंजॉय किया। जिस तरह मैंने बताया सबसे ज़्यादा तो मैंने अपने दोस्तों की कंपनी एंजॉय की। लेकिन 10 साल बाद मैं पाकिस्तान वापस गया था। बहुत सारी ऑब्जर्वेशंस थी मेरी, बहुत सारी चीज़ों में मैं बहुत प्लेजेंटली सरप्राइज हुआ। कुछ चीज़ों में सरप्राइज नहीं हुआ, दे वर एग्जैक्टली एज आई एक्सपेक्टेड। कुछ चीज़ों में ज़रा थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट हुई, पाकिस्तान के हालात कुछ थोड़े ज़्यादा ख़राब हो गए हैं कुछ सर्टन एस्पेक्ट्स में। तो बहरहाल जिस तरह मैंने बताया बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिप था। सबसे पहले तो मैं कराची में उतरा, और कराची जो है तो मेरा बहुत ही फेवरेट शहर इसलिए है कि एक तो मेरे ऑब्वियसली IBA में था मैं, बहुत ही फॉर्मेटिव ईयर्स में जो है तो मैं कराची में रहा। मैंने शादी कराची से की, मेरी वाइफ कराची से हैं। तो बहुत सारे दोस्त हैं मेरे, बहुत ही प्यारे दोस्त मेरे, सब के सब वो कराची में हैं, हॉस्टल के, IBA के। उन सब से मिलने के लिए मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था। बहरहाल मैं कराची पहुंचा, मेरे ख्याल में कोई सहरी का टाइम था। बाय द टाइम मैं घर पहुंचा और जो है तो सुबह होने लगी। बाहर मैंने देखा वो बालकनी में से, इट वाज सो इंटरेस्टिंग। 10 साल बाद जब आप पुरानी आवाज़ें सुनते हैं, यानी आम का पेड़ और जो है तो सड़क के ऊपर वो ट्रैफिक की आवाज़ जो यानी आपको स्विट्ज़रलैंड में, कनाडा में भी बड़ी हद तक, या स्पेशली जिस इलाके में मैं रहता हूँ वहाँ पे तो बिल्कुल ना कोई शोर होता है ना कुछ और, कोई आवाज़ नहीं आती। तो वो नई आवाज़ें, फिर उसके बाद सड़क के ऊपर मैंने देखा तो सुबह सवेरे वो जो है तो डिफरेंट वेंडर्स, सब्जी वाले, और वो एक आदमी आया हुआ था वो पानी की बोतलें डिलीवर कर रहा था। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। ड्राइवर जो है वो गाड़ी साफ़ कर रहा था।
اگین سم تھنگ دیٹ آئی ایم ناٹ یوز ٹو، یہاں پہ تو ڈرائیور وغیرہ یا گاڑی کیا خود ہی دھوتے ہیں ہم لوگ یار. تو بہت ہی انٹرسٹنگ، بہت ہی مزدار مجھے لگا وہ پہلی صبح، اور وہ یو امیجیٹلی کم بیک انٹو یور پریویس لائف. اٹ واز ویری ویری انٹرسٹنگ. میرے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ میں چونکہ دسمبر سے سوئٹزرلینڈ میں تھا، تو میرے پاس موسٹلی کپڑے جو تھے وہ سارے ونٹر کے تھے. تو ایک تو مسئلہ یہ ہوا کہ مجھے آتے ساتھ ہی گرمی لگ رہی تھی، کپڑے نہیں تھے میرے پاس ویدر اپروپریٹ. تو سب سے پہلے تو میں نے ساتھ سے کہا، دوست میرا جس کے گھر میں ٹھہرا ہوا تھا، میں نے کہا بھائی زینب مارکیٹ لے جاؤ، وہاں سے میں کوئی ٹی شرٹس وغیرہ لے لوں، کوئی اور چیزیں. سو زینب مارکیٹ ہم گئے. بہت ہی انٹرسٹنگ، اٹس اسٹل دا سیم، وہی چیز تھی جس طرح میں نے چھوڑا تھا زینب مارکیٹ کو، وہی اندر کا ماحول، وہی جو ہے تو کنجسٹڈ دکانیں. بہت ہی مزہ آیا. بہرحال وہاں سے میں نے کچھ شرٹس وغیرہ، ٹی شرٹس وغیرہ خریدی. شام ہوئی تو میرے دوستوں نے سب سے پہلے ہاسٹل والے جتنے دوست تھے انہوں نے ڈنر پہ بلایا ہوا تھا. چونکہ رمضان کے دن تھے تو صرف افطاری ہو سکتی تھی، افطاری پہ انہوں نے بلایا. سب کے سب ہم ملے جناب، بہت ہی خوبصورت. وہ اٹ واز ریئلی نائس. سب سے مل کے افطاری کی ہم نے، خوب ادھم مچایا ہم نے. میرے خیال میں وہ ادھر اس کلب میں سب کے سب کہہ رہے ہوں گے کہ کون لوگ آ گئے ہیں یار، یہ بڈھے بڈھے اتنا شور کر رہے ہیں لیکن بہت ہی مزہ آیا. پھر اس کے بعد جو ہے تو نیکسٹ ڈے آئی بی اے کے جو میرے کلاس میٹس تھے جتنے جو نان ہاسٹلائٹ تھے، ان لوگوں نے ڈنر کیا ہوا تھا اگین ان اے کلب. وی سیٹ ڈاؤن. ادھر ڈسپائٹ یہ کہ ہماری کمپنی کے اندر خواتین بھی تھیں، لیکن خواتین نے ہم سے زیادہ شور کیا. تو جو ہے تو اگین ادھر ہم نے کافی ادھم مچایا جناب، بڑی لیٹ تک. پھر اس کے بعد افطاری وغیرہ تو ختم ہو گئی، لوگ چلے گئے، لیکن ہم لوگ سائڈ پہ بیٹھے رہے، اپنی گپ شپ کرتے رہے. بہت ہی مزہ آیا ان سب سے مل کے. تو دوستوں سے یہی تھا جی. صبح سے شام تک جو ہے تو میں ساتھ کے ساتھ، اس کے دوستوں کے ساتھ پرائیویٹ گپ شپ ہوتی تھی. اس کی میں زیادہ ویڈیو آپ فار آبویس ریزنز نہیں بنا سکا، بیکاز اٹس آل پرائیویٹ میٹنگز، پرائیویٹ گپ شپ. تو وہ تو نہ اس میں شاید آپ انٹرسٹڈ، شاید کیا بلکہ ڈیفینیٹلی اس میں آپ انٹرسٹڈ نہیں ہوں گے. جب ہم اپنے پرانے ٹائمز کی باتیں کر رہے تھے، وی ور کیچنگ اپ ود ایچ ادر. 35 سال کے بعد، کتنے 1987 ایگزیکٹلی 35 سال کے بعد میں آئی بی اے گیا. تو آئی بی اے جب سے میں نے چھوڑا تھا اور ایم بی اے کیا تھا، اس کے بعد سے میں واپس نہیں گیا تھا. بہت ہی سرپرائز ہوا میں. ایک تو راستے میں مجھے بہت ہی مزہ آیا، اسپیشلی جس ٹائم ہم لوگ قریب ہونے لگے آئی بی اے ہاسٹل کے. وہ یونیورسٹی کا جو مین گیٹ تھا، مین انٹرنس تھی جو یونیورسٹی روڈ سے ہوتی تھی، وہ نہیں بلکہ پیچھے گلشن کی سائڈ سے انہوں نے ایک نیا گیٹ بنایا ہوا تھا. تو میرے لیے تو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ اس لیے تھا کہ وہ علاقہ جو تھا اسی سے ہم لوگ اپنے ہاسٹل سے نکل کے، اس زمانے میں کچھ بھی نہیں تھا، پیچھے بالکل کیکر کا ایک جنگل ہوتا تھا، اس میں ایک چھوٹی سی ٹریل تھی. ہم موٹر سائیکل کے اوپر اس میں سے کانٹے وانٹے لگتے ہوئے جناب ہم اس میں سے نکل کے گلشن میں نکل آتے تھے، اور ڈسکو بیکری وغیرہ کی طرف جا کے. اور ادھر ایک جگہ تھی کیفے ایبٹآباد، اس میں جو ہے تو جس دن اروی پکی ہوتی تھی ہاسٹل کے اندر، مجھے اروی بہت بری لگتی تھی، تو اس دن ہم جا کے پھر وہاں پہ کیفے ایبٹآباد میں کوئی دال وال کھاتے تھے. تو وہ جب میں قریب جانے لگا تو اس سارے وہ ڈسکو بیکری والے علاقے سے اور گلشن کی روڈ سے گزرتے ہوئے بہت ہی ناسٹیلجک وہ تھا. کافی ڈفرینس آیا ہوا ہے اس ایریا کے اندر. رش جو ہے جسٹ لائک ایوری ویئر ان پاکستان 10 گنا زیادہ ہو گیا ہے. لیکن وہ جگہ مجھے پھر بھی پہچان لی میں نے، مور اور لیس اسی طرح کی وہ ہے. آئی بی اے نے بہت ہی زیادہ سرپرائز کیا مجھے. اٹ ہیز گرون آئی تھنک ایٹ لیسٹ بائی 5 or 6 times. جب ہمارے زمانے میں جس طرح وہ تھا بہت ہی بیسک، ہمارے زمانے میں تو 3-4 بلڈنگس تھیں. ایڈمنسٹریٹو بلڈنگ تھی، لائبریری تھی، ایک آڈیٹوریم تھا اور ہماری کلاسز تھیں. اب تو وہ ایک ہیوج کمپلیکس بن گیا. تو میری بہت ہی اچھی دوست ہیں ہما، وہ ہماری کلاس میٹ تھیں. وہ ابھی ادھر ٹیچنگ کرتی ہیں وہاں پہ آئی بی اے میں. ان کے ساتھ میں گیا، بہت ہی مزہ مجھے آیا. انہوں نے سارا ٹور مجھے دیا. پرانی اپنی کلاسز میں ہم لوگ گئے، لیکن انفارچونیٹلی جس طرح میں اس کو ریممبر کر رہا تھا اور جس طرح وہ تھا آئی بی اے، اس سے کافی بدل چکا تھا. لیکن پھر بھی آئی کوڈ آئیڈینٹیفائی دا اسپاٹس جہاں پہ جو ہے تو ہم لوگ بیٹھا کرتے تھے. بڑی میموریز ہیں وہاں کی.
क्लासेस के अंदर मैंने झांक के देखा, वो कुछ लगा मुझे, इवन दो इट्स चेंज्ड क्वाइट अ बिट, लेकिन वो बेसिक जहाँ पे हमारी क्लासेस होती थी वो फिर भी उसी तरह का था. लाइब्रेरी में मैं गया, लाइब्रेरी बहुत ही ज़्यादा चेंज हो गई है. आई कुड सेंस द स्ट्रक्चर वॉज मोर और लेस द सेम. ऊपर उसके एक मेज़नाइन सा फ्लोर था, वो उधर ही था. बट ऑब्वियसली इट्स इम्प्रूव्ड अ लॉट. कॉफ़ी शॉप थी उसके अंदर, जो हमारे ज़माने में तो खैर हम सोच भी नहीं सकते थे कि जी इतनी फैंसी कॉफ़ी शॉप होगी लाइब्रेरी के अंदर. इट वॉज वेरी नाइस. बट एनीवे, बहुत ही खूबसूरत टूर. इट वॉज जस्ट थ्रो बैक टू ओल्ड टाइम्स. फिर उसके बाद मैं हॉस्टल गया जी. हॉस्टल जो है उसके साथ तो मेरी बहुत ही फॉन्ड मेमोरीज हैं. यानी जिस ज़माने में हम लोग IBA हॉस्टल में थे तो बहुत ही छोटी, हम 27 लड़के थे सिर्फ. अब तो मेरे ख्याल में 500-600 लड़के होते हैं हॉस्टल के अंदर. तो वो 27 दोस्त हम जो हैं वो अभी तक हम लोग इन टच हैं एक दूसरे से. इट्स अ वेरी स्पेशल ब्रदरहुड और बहुत ही क्लोज हम लोग. बहुत ही मज़ा आता है उन लोगों से मिल के, हॉस्टलाइट से. और वो तो बहुत सारे मेरे साथ कनाडा में हैं. हम लोग रेगुलरली मिलते हैं. बहुत सारे जो हैं तो वो पाकिस्तान में हैं या दूर हैं, दुनिया के और मुल्कों में हैं. फार ईस्ट में हैं, मिडल ईस्ट में हैं, अमेरिका में, यूरोप में. तो हम लोग व्हाट्सएप से बिल्कुल रेगुलरली इन टच रहते हैं. बहरहाल मैं हॉस्टल गया जी. हॉस्टल बहुत ही अजीब मुझे लगा. अपने कमरे में मैं गया, देखा मैंने कमरे को बाहर से. हॉस्टल काफ़ी चेंज हो चुका है. मैंने एक वॉक की उसके दरमियान. बहुत ही यादें हैं मेरी उस जगह के साथ, बहुत ही प्यारी यादें. और कुछ स्टूडेंट्स से मिला मैं, मेस के स्टाफ से मिला मैं. हमारे ज़माने में जो हमारे मेस का स्टाफ था उसमें अनफॉर्चुनेटली काफ़ी डेथ्स हो गई. तो वो जब मैं प्रेजेंट मेस के स्टाफ से मिला तो उन लोगों को याद था. बहुत ही मज़ा मुझे आया, बहुत ही ज़्यादा. इट वाज वेरी नॉस्टैल्जिक एंड वेरी लाइक आई सेड, यू गो बैक इन टाइम. बहुत ही अच्छे टाइम्स थे वो. कराची की फिर सबसे खूबसूरत हाईलाइट जो थी वो ये थी कि मैंने मीटअप का अनाउंस किया इंस्टाग्राम के ऊपर. पहली मीटअप थी, मुझे कोई पता नहीं था कि जी क्या टर्न अप होगा, किस तरह का वो होगा, किस टाइप का क्राउड होगा. आई वॉज सो प्लेजेंटली सरप्राइज्ड. आई थिंक 4 people showed up. और if I remember their names correctly, अली हैदर का तो खैर मुझे याद है, शमीम मुझे याद है, सज्जाद मुझे याद है. फॉर अनदर रीज़न अभी मैं आपको बताता हूँ. उस्मान उनके साथ उनके दोस्त थे. तो सज्जाद जो है तो उनका इंटरेस्टिंग वो मुझे इसलिए याद है कि सज्जाद जो है तो ही टर्न्ड आउट टू बी assistant professor at IBA. So that was very interesting. We had a lot in common. काफ़ी देर तक हम गपशप करते थे. शमीम बहुत ही इंटरेस्टिंग, वो मीडिया में काम करते थे. उनके साथ मेरी काफ़ी गपशप हुई. अभी भी मैं इन टच हूँ उनके साथ. और अली हैदर, क्या बताऊँ मैं आपको. he brought me a gift which is so beautiful. I mean, it just completely blew me away. ये देखिए आप, हैंडमेड एक वो है जी मेरे RV की एक हैंगिंग, एक वो ऑर्नामेंट सा है जिसके ऊपर उन्होंने हैंड पेंटेड RV की मेरी पिक्चर बनाई हुई है. अली हैदर, इट इज़ सो ब्यूटिफुल. और मैंने उनसे वादा किया, मैंने कहा कि सीज़न 2 में आप इसको प्रोमिनेंटली देखेंगे मेरी RV के अंदर लगा हुआ. ये बहुत ही खूबसूरत. अली हैदर, थैंक यू वेरी मच. आपकी दोस्त जो हैं, ये यहाँ पे मेरे ख्याल में उनका लिखा हुआ है हदीकाज मैड वर्ल्ड. मैंने उनको मैसेज भी किया था. I told her, I said, this is such a beautiful gift, one of the most beautiful gifts that I've received. तो बहुत शुक्रिया अगेन इसका. और हदीका को
for making this beautiful gift. Like I said, season 2 में आप लोग इसको prominently सब के सब देखेंगे, लटका हुआ मेरी आरवी के अंदर. अच्छा जी, तो फिर टाइम फाइनली आ गया. मेरे ख्याल में, मुझे भी याद नहीं, मैं 6 दिन में रहा कराची के अंदर. कराची से टाइम आया जी पेशावर जाने का. पेशावर गया मैं. बहुत ही ज़बरदस्त फ़्लाइट थी. सबसे पहले तो मैंने फ्लाई जिना की फ़्लाइट ली. बहुत ही अच्छी, इट्स अपेरेंटली आई हर्ड इट्स अ न्यू एयरलाइन. पेशावर की फ़्लाइट थी. पेशावर का एयरपोर्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग था. इट वाज मोर और लेस द सेम जो 40 साल पहले जिस तरह का था. थोड़ा बहुत उन्होंने मार्बल वार्बल लगाए हुए थे, हर एक चीज़ थोड़ी नई हुई भी थी, रेनोवेट हुआ था, बट द बेसिक स्ट्रक्चर वाज एग्जैक्टली द सेम. ये सब तक कि वो जो कन्वेयर बेल्ट थी लगेज की, वो मुझे बिल्कुल उसी तरह याद, उसी जगह के ऊपर लगी हुई थी, उसी शेप की. और वही चीज़ थी कि जी जिस टाइम सामान आया तो सब के सब उठ के, वो जो इस तरह फड़फड़े से लटके होते हैं जिसमें से सामान आ रहा होता है बाहर से, वो उठा के बाहर देख रहे जनाब. पाकिस्तान की जो है तो बहुत सारी चीज़ें कभी भी चेंज नहीं होती हैं. इट्स वेरी एंडियरिंग एंड वेरी नाइस. पेशावर में मेरा बहुत ही हेक्टिक रूटीन था. एक तो बहुत सारे रिश्तेदारों से मिलना था, और ऑब्वियसली दैट्स माय होम टाउन, तो बहुत सारे रिश्तेदार थे. फिर हर एक जो है तो खाने के ऊपर वो बुलाते थे, आप इनकार भी नहीं कर सकते. तो बहुत ही it was quite hectic, very very nice. Obviously you get to meet everyone, it was very nice, but a bit hectic. मुझे अपने गांव जाना था. मेरे वालिद साहब की कब्र है वहाँ पे. मैंने कहा कि उसके ऊपर मैं हाज़िरी दे दूँ. गांव में गया अपने. बहुत ही, हमारा गांव जो है वो नौशहरा से थोड़ा सा आगे है, ज़ियारत काका साहब. मैं जब भी उधर जाता हूँ मुझे वो रिमाइंड करता है फॉर सम स्ट्रेंज रीज़न जेरूसलम का. उसी तरह के स्टोन के वो बिल्डिंग्स, और जो है तो ऊपर एक पहाड़ी सी है, उसके ऊपर मज़ार है एक बहुत बड़ा. काका साहब जो है वो बहुत एक सूफ़ी वो थे, और वहाँ के लोकल वो जो हैं उनको पीर मानते हैं, सो काफ़ी फॉलोइंग है उनकी. उधर लोग आते हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ार के ऊपर दुआ देने के लिए. तो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग विलेज. वहाँ पे गया मैं जी, अपने फादर की कब्र के ऊपर गया. ऊपर जो है तो मज़ार पे जाके हाज़िरी दी मैंने. आई वांटेड टू सी दैट, इट्स आई हैव वेरी वेरी नाइस मेमोरीज ऑफ दैट प्लेस. बड़ा मुझे अजीब लगा, बिकॉज मैं अपनी सारी ज़िंदगी में गाँव थोड़े गिने चुने बार ही गया हूँगा ना. मैंने उधर कभी, मैं रहा नहीं हूँ कभी उधर. मेरी फूफी वहाँ पे रहा करती थी, तो वो हम जाते थे, उनसे मिलते थे जब मैं बहुत छोटा था. बट अपने गांव की ये खूबसूरत बात है कि मैं जैसे ही उधर गया, वो मज़ार पे एक आदमी खड़ा था. उसने देखा मुझे, कहते हैं कहाँ से आए हो. मैंने कहा जी मैं तो इस तरह बाहर से आया हूँ. कहते हैं यहाँ के हो तुम. मैंने कहा हाँ. नाम उसने पूछा मुझसे, मेरे वालिद साहब का नाम पूछा. फ़ौरन उसने पहचान लिया. मेरे सारे रिश्तेदार जितने थे वो सब के सब, उसने मुझे एक्सप्लेन किया कि कैसे वो मेरे साथ रिलेटेड है. बहुत ही अच्छी फीलिंग हुई. अपनी जगह जो है वो अपनी जगह होती है. इट्स there's nothing like it. आपकी रूट्स जहाँ की हैं वो कभी भी चेंज नहीं हो सकता. बहुत ही मज़ा मुझे आया उस चीज़ में. वहाँ पे जो है तो इंटरेस्टिंग एक चीज़ थी, वो शजरा लगा हुआ था उसका. वो शजरा मैंने देखा. मैं सोच रहा था कि पता नहीं कितना एक्यूरेट होगा. आई एम प्रिटी श्योर एक्यूरेट होगा, लेकिन वो ट्रेस करते हैं हज़रत अली से, हज़रत फातिमा से, हुज़ूर अकरम के उसके लिनिएज सारी वो सब की सब काका साहब तक. और काका साहब के बाद तो फिर हमारे पास सबके पास अपने अपने शजरे वो हैं कि जी किस तरह उनके डिसेंडेंट्स में हम लोग हुए हैं. बल्कि इनफैक्ट उधर एक मेजर रिपोजिटरी है जिसमें सारे काका खेल जो हैं उनके वो शजरा उनका है. सो एवरीबडी नोज एग्जैक्टली हाउ दे रिलेटेड टू ईच अदर. वो बड़ा इंटरेस्टिंग एक वो था जो मैंने देखा वहाँ पे. फिर उसके बाद जो है तो मैंने मेरे ख्याल में एक प्रीवियस एपिसोड्स में भी कहा था कि मेरे 2 कज़न्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा डियर मेरी फूफी के बेटे हैं. एक मुझसे 1 साल छोटा है, एक मुझसे 1 साल बड़ा है. हम तीनों जो है बिल्कुल इनसेपरेबल थे जब हम बच्चे थे. उनसे मैं बड़े अरसे से, आप यकीन करें इतने अरसे से हम लोग जिस तरह मैंने बताया इनसेपरेबल होते थे. और मैं उससे तकरीबन कोई मेरे ख्याल में 25 साल बाद मिला. वो अब फाइनली रिटायर हो गया है. सजाद, उसने कहा कि जी मैंने एबटाबाद में अपना घर बनाया है, वहीं पे मैं रिटायर हूँगा. घर दिखाने के लिए हम लोग उसने कहा कि चलते हैं एबटाबाद. मैंने कहा बहुत अच्छी बात है. एबटाबाद गए हम लोग.
रास्ता मैंने बहुत ही इंजॉय किया। एक तो पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी इम्प्रूवमेंट हुई है और जब सबसे प्लेजेंट सरप्राइज है वो वहाँ का रोड नेटवर्क है। इट्स बिकम सो नाइस नाउ। मुझे तो एबटाबाद का रास्ता याद था जो बहुत ही दुश्वार गुजार, बहुत ही पतला सा रास्ता होता था, वो हवेलियाँ वगैरह से गुजरते हुए और बड़ी उतराई चढ़ाई, और बहुत ही खूबसूरत मोटरवे बन गई है। बहुत ही, मेरे ख्याल में, आई डोंट रिमेंबर, बट मेरे ख्याल में 1.5 घंटे के अंदर हम लोग एबटाबाद में थे। अच्छा, एबटाबाद जाते हुए मैंने एक वीडियो देखी थी जनाब। एबटाबाद के अंदर एक साहब हैं सरदार उमर, और मैं कहीं पे लिंक नीचे उनका दे दूंगा इंस्टाग्राम का, मेरे ख्याल में ओवरलैंड एडवेंचर्स पाकिस्तान या कुछ इस टाइप का उनका, वो मैं नीचे लिख दूंगा उनका लिंक, तो ज़रूर उनको चेक कीजिएगा। मैंने यूट्यूब के ऊपर देखा, उन्होंने बहुत ही खूबसूरत एक आरवी बनाई हुई है, यानी एक्सेप्शनली वेल, ही इज़ डन सच अ ग्रेट जॉब। तो वो मैंने उनको टेक्स्ट किया, मैंने कहा कि जी मैं आ रहा हूँ एबटाबाद, अगर मैं ये देख सकूँ। ही वॉज वेरी काइंड, ही सेड हाँ जी कम ओवर। वो वर्कशॉप में ही थे, उसके ऊपर कोई काम वाम कर रहे थे। गए, सरदार उमर से हम लोग मिले, बहुत ही प्यारे इंसान, बहुत ही मज़ा मुझे आया उनके साथ मिलके। उनकी आरवी देखी हमने सारी। ही इज़, लाइक आई सेड, ही इज़ डन अ फैबुलस जॉब, बहुत ही खूबसूरत। मैंने उनसे वादा किया कि विल बी इन टच, और जब मैं पाकिस्तान का टूर अपनी आरवी के अंदर आऊँगा पाकिस्तान, सो मे बी विल डू अ जॉइंट नॉर्दर्न एरियाज़ का टूर और समथिंग। So that was very very nice, I really enjoyed that. फिर उसके बाद of course मैं मर्दान गया, मर्दान में तो हम लोगों का घर भी था जो बाद में हम लोगों ने बेच दिया। उस इलाके में मैं गया, बिल्कुल मुझसे पहचाना नहीं गया, बिल्कुल चेंज हो गया है वो सारा। जो रेजिडेंशियल एरिया होता था, इर्द गिर्द खेत ही खेत थे हमारे घर के, बिल्कुल मर्दान के बाहर था वो एब्सोल्युटली कमर्शियल एरिया बन गया है, दुकानें बन गई हैं वहाँ पे। मुझे तो लिटरली अपना घर की वो ज़मीन जो है तो मुझे पहचानी भी नहीं गई, बिकॉज उधर इतने प्लाजे और वो चीज़ें बन गई हैं। वट एक मस्जिद थी उधर, मुझे उसके अंदाजे से वो हुआ कि जी मस्जिद के अक्रॉस हम लोगों का घर हुआ करता था, लेकिन पहचाना नहीं गया मुझसे बिल्कुल, विच वॉज काइंड ऑफ सैड, बट दैट्स द वे प्रोग्रेस हैपन्स, प्लेसेस चेंज। पुराने दोस्तों से मैं अपने मिला, बहुत ही मज़ा आया, उनके साथ गपशप करके। रियली फनी बंच, तो बैठ के बस आप लोग हंसते ही रहते हैं, एक जोक दूसरा जोक। बहुत ही मज़ा आया उनसे मिल के। फिर उसके बाद जो है तो जी मेरे ब्रदर लॉ जो हैं यूरोलॉजिस्ट हैं, वो बहुत ही सीनियर, उनसे मैं मिला। उनको मैंने कहा कि जी वेल उनको पता तो था कि जब ये मेरी प्रॉब्लम हुई थी सीज़न 1 में, तो उनके साथ चेकअप के लिए गया। उधर सरप्राइज़ ये निकल आई कि जी उन्होंने मुझे चेकअप के दौरान कहा कि भाई तुम्हारे तो 2 हर्नियाज हैं, एक तो काफ़ी बड़ा है एक्चुअली। मुझे कभी एहसास नहीं हुआ था। मैंने उनसे कहा भाई मुझे तो ना कभी पेन हुआ है ना कुछ और। उन्होंने कहा कि अच्छा ये जो है तो इट्स वन ऑफ देम इज़ सो बिग कि एक्चुअली ये कहीं तुम्हें इससे कॉम्प्लिकेशंस वगैरह ना हो जाए, तो अभी जब तुम आए हुए हो तो ऑपरेशन कर देता हूँ मैं तुम्हारा। तो एक बड़ा अनएक्सपेक्टेड हो गया जनाब। नेक्स्ट दिन उन्होंने कहा बस रात से कुछ खाओ मत। सुबह मैं गया, ही ऑपरेटेड ऑन मी, वो सही हो गया। तो 1-2 दिन तो मेरे उसमें ज़ाया हो गए, बिकॉज 1-2 दिन ऑपरेशन तो सुबह हुआ, शाम को मैं घर आ गया, लेकिन घर में मैं रेस्ट करता रहा। फिर थोड़ा सा पेन था, थोड़ी डिस्कम्फर्ट थी, वो 1-2 दिन वो पेन रहा, लेकिन फिर उसके बाद ऑब्वियसली पेन वेंट बैक, और तो वो ऑपरेशन हो गया जी, बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड। आई वाज़न्ट एक्सपेक्टिंग दैट एट ऑल। बहरहाल पेशावर का मीटअप जो है वो मैंने अनाउंस किया, बिकॉज मेरा ऑपरेशन हुआ था तो कहीं जाने के मैं नहीं था। मैंने उनसे कहा, मैंने कहा घर पे ही आ जाएं आप लोग। पेशावर का मीटअप बहुत ही ज़बरदस्त रहा। मोहम्मद अतीक, अब्दुल अजीज़, एक तीसरे साहब भी थे, अनफॉर्चुनेटली मैं उनका नाम भूल गया हूँ। अतीक मुझे मैसेज कर दीजिएगा इन केस एंड आई एम रियली सॉरी, आई अपोलोजाइज, आपके मिलने आए और मैं उनका नाम भूल गया हूँ। लेकिन बहरहाल उनसे मुलाकात हुई, तीनों से घर के ऊपर रात को लेट तक हम बैठे रहे, चाय शाय पीते रहे, बहुत ही प्लेजेंट, वेरी वेरी नाइस। जिस तरह मैं बता रहा हूँ आपको, मैं अपने सब्सक्राइबर्स से मिलके मुझे जितना मज़ा आया, इट वाज सच अ नाइस ग्रुप, एवरीवेयर, कराची में, पेशावर में, बहुत ही ज़बरदस्त। और फिर ऑब्वियसली उसके बाद इस्लामाबाद और लाहौर में भी वो हुआ। अच्छा जी, तो ये पेशावर की दास्तान जनाब। फिर उसके बाद पेशावर से इस्लामाबाद चला गया मैं। इस्लामाबाद में मैंने सबसे कम टाइम गुजारा। आई थिंक आई वाज देयर जस्ट फॉर अ कपल ऑफ डेज। रिश्तेदारों से मिलना था मुझे, कुछ अपने चचा से मिलना था, मेरे ब्रदर इन लॉ वहाँ पे होते हैं, उनसे मुलाकात हुई। उनके साथ ही ठहरा हुआ था एक्चुअली मैं।
اور جو ہے تو ایک دو پرسنل نیچر کے کام تھے. پرانا میرا ایک بہت اچھا دوست ہے آئی بی اے ہاسٹل کا, اسے کراچی میں بھی ملا تھا, لیکن ہی ورکس ان بوتھ پلیسز. ویکینڈس پہ وہ آ جاتا ہے اسلام آباد, دین ہی فلائز اوور ٹو کراچی. تو اس کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ ہوئی, لیکن زیادہ ٹائم میں نے اسلام آباد میں نہیں گزارا. بہت ہی خوبصورت شہر ہے. اسلام آباد always surprises me. رش بہت زیادہ ہو گیا ہے. It's like every other place, 10 times more people. But otherwise beautiful, بہت اچھی ڈیولپمنٹ, اسپیشلی یہ ہائی رائزز وغیرہ جو نئی بنی ہیں. میرے زمانے میں تو بالکل نہیں تھی. وہ آئی ڈی بی پی کی ایک بلڈنگ تھی, اور جو ہے تو پاک سعودی ٹاور تھا. دیٹس اٹ. جب میں پاکستان میں ہوتا تھا یہ دو بلڈنگس تھیں. تو اب تو بہت ساری بن چکی ہیں بلو ایریا کے اندر. سو that was a nice surprise. Beautiful city, very very nice. Really enjoyed my short stay over there. ملاقات ہوئی ادھر, میں نے میٹ اپ اناؤنس کیا, بہت ہی زبردست. عبد السمی, نعمان علی, عدنان آئے. عدنان کے ساتھ ان کی وائف بھی تھیں. بہت ہی مزہ آیا. اٹ واز ویری نائس. ایک چائے خانے میں ہم لوگ بیٹھ گئے, چائے پیتے رہے رات کو لیٹ تک, ان کے ساتھ گپ شپ کرتا رہا. One of the best elements, apart from meeting my old friends, was meeting my subscribers. جس طرح میں نے آپ کو بتایا, ہر جگہ کے اوپر میں اتنا pleasantly surprise ہوا. اتنا خوبصورت گروپ تھا, بہت ہی مزے کے لوگ. میں بہت ہی خوش ہوا یہ ینگ لوگوں سے مل کے اور ان کو دیکھ کے. بڑا میرا آپٹمزم جو ہے میرا پاکستان کے بارے میں وہ بڑا رائز ہوا. اٹس ویری نائس. بہت ہی اچھے پڑھے لکھے, بہت ہی سلجھے ہوئے, بہت ہی اچھے وہ تھے. ویری نائس ینگ پیپل. ریلی انجوائے دیٹ. اسلام آباد سے پھر جو ہے تو میرے جن دوست کا میں نے ذکر کیا پہلے کہ وہ کراچی اور اسلام آباد دونوں میں ہوتے ہیں, he was very kind enough. He lent me his car, his driver. He said کہ جی آپ کو لاہور میں ڈراپ کر دے گا. موٹر وے سے ہم لوگ گئے, بہت ہی اچھا سفر رہا. موٹر وے جس طرح میں نے آپ کو بتایا, انفراسٹرکچر پاکستان کا ان ٹرمز آف روڈز از جسٹ سیکنڈ ٹو نن. بہت ہی خوبصورت. راستے میں کلر کار میں ہم لوگ رکے تھوڑی دیر کے لیے, ٹائر پنکچر ہو گیا. ٹائر کا وہ لگا رہے تھے تو مجھے تھوڑا موقع مل گیا کلر کہار تھوڑا دیکھنے کا. میں نے سر ڈرون اڑایا. بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے. the motorway is very nice. That the rest areas are very nice. میرے خیال میں بہت ہی یعنی comparable to western, but not comparable. It's totally different. ویسٹ کے جتنے بھی وہ ہیں وہ تو بڑے سینیٹائزڈ قسم کے, بڑے اسٹینڈرڈائزڈ. ایک ہی طرح کی بلڈنگ ہوتی ہے, ایک ہی طرح کے اس کے اندر وہی والے ٹپیکل فاسٹ فوڈ کے وہ, اور دے مور لیس سملر آل آف دیم. پاکستان میں تو بڑے ویریبل بڑے اچھے ریسٹ ایریاز ہیں. ایک جو چیز مجھے بہت ہی اچھی لگی وہ یہ کہ فار 50 روپیز VIP bathrooms which were just like a 5-star ہوٹل کی طرح کے, بالکل بہت ہی اچھے ریسٹ رومس, صاف ستھرے, which was a very very pleasant surprise to me. مجھے تو پاکستان کے باتھ روم یاد ہیں, بہت ہی بری حالت میں ہوتے تھے, آپ اس میں جا نہیں سکتے تھے. So in those terms, that was a huge improvement. I really enjoyed that. تقریباً کتنے 3-3.5 گھنٹے کے سفر کے بعد لاہور پہنچ گئے ہم لوگ. اچھا, لاہور میں جو ہے تو میرا اسٹے سب سے لمبا تھا, اور ایک تو فیملی میری ساری کی ساری, جس طرح میں نے آپ سے کہا تھا میری وائف جو ہیں وہ کراچی کی ہیں, بٹ ابھی وہ رہتے لاہور میں ہیں. ان کا ایک بھائی ادھر ہے لاہور میں, میری مدر ان لا ہوتی ہیں لاہور میں. تو فائنلی فیملی کے ساتھ میں ری یونائٹ ہوا. میری وائف آئی ہوئی تھی, بیٹی میری آئی ہوئی تھی. سو بہت مزہ آیا, بہت ہی زبردست. فیملی کے ساتھ ہم لوگ نکلے, بہت جگہوں کے اوپر افطاریوں کے اوپر گئے. لاہور کے ریسٹورینٹس جو ہیں تو ہم نے ایکسپلور کیے. کیا زبردست, لاہور تو کھانے کا سینٹر ہے بالکل, ایبسلیوٹلی. پھر اس کے بعد ہم لوگ گئے فوڈ اسٹریٹ میں, جو بالکل وہ شاہی مسجد کے ساتھ, اور وہ حویلی ریسٹورینٹ تھا ایک, بہت ہی اچھا, بہت ہی مجھے مزہ آیا. میں نے سنا تو اس کا بہت زیادہ تھا, میں کبھی گیا نہیں تھا, فوڈ اسٹریٹ میں بھی میں نہیں گیا تھا. تو ایک تو کھانا بہت زبردست تھا, کیا ویوز تھے وہاں, جیسے جی مسجد کے اور شاہی قلعے کے, اور پیچھے وہ گردوارا جو ہے ایک. تو بہت ہی مزہ آیا, بہت ہی خوبصورت ویوز. اس کے علاوہ جو ہے تو جس چیز نے مجھے بہت زیادہ امپریس کیا, یعنی لاہور کی صفائی تو دیکھ کے
मुझे तो याद पड़ता है पाकिस्तान में जिस टाइम हम होते थे या अभी भी जब मैं वीडियोस जनरली देखता हूँ तो अनफॉर्चुनेटली हर तरफ बहुत ही ज़्यादा गंदगी और सड़क के किनारे के ऊपर बहुत ही कचरा और जो है तो सफाई इतनी नहीं होती. I was totally absolutely shocked in Lahore the amount of cleaning they've done. यानी सड़क के किनारे के ऊपर आप देखें ठीक है थोड़ी टूटी फूटी होती है, थोड़ा सा वो ग्राफिटी और दीवारों के ऊपर वो बंगाली नजूमियों के और उसके और हकीमों के साइन तो लगे हुए होते हैं अभी भी, पोस्टर्स वोस्टर्स, और वो इलेक्शन के भी अजीब अजीब ना, हम जी फलाने को मुबारकबाद देते हैं वो उम्रे से वापस आया, और फलाना जो है तो वो उसको मुबारकबाद देते हैं जी उसने नया आईफोन खरीद लिया. तो बहरहाल वो चीज़ें तो अपनी जगह पे हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सफाई थी. कहीं पे मुझे कचरा नहीं नज़र आया. आई वॉज वेरी प्लेजेंटली सरप्राइज्ड व्हेन दे सेड कि जी प्लास्टिक के बैग्स उन्होंने बैन कर दिए हैं. अभी वो कोई क्लॉथ लाइक बैग्स हर एक जगह के ऊपर होते थे. वेरी नाइस इनिशिएटिव. यानी जितना भी उसको अप्रिशिएट किया जाए कम है. लाहौर में मैंने ये नोटिस किया कि डिस्पाइट रश के ट्रैफिक बहुत ही ख़राब है. ट्रैफिक हमारी मेरे ख्याल में शायद ही सही हो. बड़े इंडिविजुअलिस्टिक लोग हैं. हर एक बंदा जो है तो बस there's a mad rush चौक के अंदर, उसके अंदर लाइटें कोई नहीं फॉलो करता, यानी बिल्कुल एब्सोल्युटली रेड लाइटर जाए जा रहे हैं, which was very shocking to me. लेकिन ट्रैफिक के और उन सब चीज़ों के बावजूद एक तो सफाई बहुत ही ज़बरदस्त, दूसरा जिस चीज़ से मैं बहुत ही हैरान हुआ वो ये कि हर तरफ ग्रीनरी है. मीडियंस जो हैं सड़कों के दरमियान उसमें बिल्कुल घास लगी हुई, फूल लगे हुए खूबसूरत, और सबसे बड़ी बात यह है कि कोई उसको ट्रैम्पल नहीं करता, कोई उनको ख़राब नहीं करता, कोई उनको फूल डिग आउट करके ले नहीं जाता. हमारे ज़माने में तो होता था आप कहीं बाहर गमला रखते थे यार, वो गमला लोग चोरी कर लेते थे. तो ये इन दीज टर्म्स बहुत ही खूबसूरत चेंजेस आई हैं. बिल्डिंग्स बहुत ही खूबसूरत हो गई हैं. लाहौर में, कराची में, हर जगह के ऊपर, इस्लामाबाद में मॉल्स बहुत ही खूबसूरत बन गई हैं. लाहौर में पैकेजेस मॉल जो थी है इट्स एब्सोल्युटली वर्ल्ड क्लास, किसी भी वेस्टर्न मॉल की तरह. लाहौर में आप जाएं तो ऑब्वियसली कुछ टूरिस्ट चीज़ें जो आपको करनी पड़ती हैं. मुझे किसी ने बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ की कि जी पुराना शहर जो है वो उन्होंने बहुत ही इम्प्रूव किया हुआ है, बहुत ही साफ़ किया हुआ है. दैट आई मस्ट सी दैट. मैंने एक दिन टाइम निकाला, गया वहाँ पे, और एब्सोल्युटली दे आर एब्सोल्युटली राइट. आई मीन दे हैव डन अ वंडरफुल जॉब क्लीनिंग दैट प्लेस अप. उधर कोई शाही हमाम थे उसके अंदर, वो मैंने देखे, बहुत ही खूबसूरत. उसके अंदर जो वॉकवेज उन्होंने बनाए हुए हैं, उसको जिस तरह से उन्होंने रिस्टोर किया हुआ है, जिस तरीके से वो उसकी हिस्ट्री बयान करते हैं, वो सारे के सारे एग्जिबिट्स उधर. वो एक बहुत ही खूबसूरत एक हमाम के अंदर जो एक वो था मालिश का, और उसका वो टिपिकल टर्किश बाथ जिस तरह होते हैं, तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत उसका डिस्प्ले किया हुआ था कि टॉप से जो है तो वो किस तरह का मार्बल का वो होता था, और फिर उसका क्रॉस सेक्शन उसके नीचे जिस एरिया के अंदर पानी वो आग लगाई होती थी उन्होंने, गर्म पानी होता था. बहुत ही खूबसूरत डिस्प्ले. सो व्हाट आई रियली अप्रिशिएट इन दैट. पुराने शहर के अंदर हम घूमे, सफाई बिल्कुल एब्सोल्युटली टॉप नॉच. इट वाज रियली रियली ब्यूटीफुल. और मुझे एक्चुअली यही एक शिकायत होती थी कि देखें जी पुरानी जगह जो हैं, अगर आप इटली में जाएं, अगर आप स्पेन में जाएं, अंदरून शहर उनके बिल्कुल हमारे शहरों की तरह, किसी खानी की तरह. ये जो लाहौर के अंदरूनी वो वॉल्ड सिटी है उसी की तरह बहुत ही पुराने, बहुत ही डिलैपिडेटेड. बट द वन थिंग दैट वाज डिफरेंट इन यूरोप वाज कि जी दे आर स्पॉटलेसली क्लीन. बिल्कुल एब्सोल्युटली कोई कचरा वहाँ पे नहीं होता, बहुत ही साफ सुथरे होते हैं. मुझे ये गिला होता था कि जी पाकिस्तान के जितने भी अंदरून के इलाके हैं वो सब के सब गंदे होते हैं बहुत ज़्यादा. वो बिल्कुल एब्सोल्युटली उन्होंने क्लीन अप किए हुए थे. विच वाज रियली रियली अ प्लेजेंट सरप्राइज. बहुत ही मज़ा आया. मस्जिद वज़ीर खान हम गए, बहुत ही अच्छी तरह उसको भी रिस्टोर कर रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत थी. तो उस विज़िट का बड़ा मज़ा आया. आई रियली एंजॉयड इट. फिर उसके बाद जो है तो जी क्लीशेड एक वो है, लेकिन वाघा बॉर्डर जाना ज़रूरी होता है. वाघा बॉर्डर हम गए जी, वाघा बॉर्डर की सेरेमनी देखी. मेरा जो दोस्त मुझे लेके गया उसका आर्मी बैकग्राउंड था, फैमिली का उसका, तो उसने कोई पास वगैरह लिया हुआ था कोई सो वी हैड वेरी नाइस एक्सेस. वो सारा उन्होंने बॉर्डर के करीब हमें ले जाके उसका टूर दिया. बॉर्डर के ऊपर जो फोर्टिफिकेशंस थी, उन्होंने एक डिफेंस लाइन बनाई हुई है. उसके अंदर जगह जगह के ऊपर जो है तो बंकर से बने हुए हैं, वो बंकर्स देखे हमने.
So it was a very nice visit. वाघा बॉर्डर की सेरेमनी जी देखी. मैं तो बहुत ही ज़्यादा बिलीव करता हूँ जी ये हारमनी में, फ्रेंडशिप्स में, cutting down borders and reaching out and mixing with each other rather than creating boundaries and divisions. तो लेकिन आई एम श्योर कि हम लोगों का वो बॉर्डर की सेरेमनी जो है वो it's more of a pomp and ceremony rather than any inherent hatred or anything. I didn't notice it across the border. हम लोग उन लोगों को बड़े inquisitiveness से, प्यार से और उससे curiosity से देख रहे थे, वो लोग हमें देख रहे थे. I wish that we had better relationships across our borders. Someday, who knows, because we are the same people. It's a culture हम लोगों का इतना similar, इतनी shared history है हम लोगों की, और there's no reason why we should have these hostilities and not mix and have more opportunities to see each other. लेकिन बहरहाल वो सेरेमनी देखी, बहुत ही मज़े की थी. तो उसके बाद जो है तो जी कंक्लूड हुआ सारे का सारा टूर. आई फ्लू ओवर टू दुबई तक तो हम साथ ही थे, फैमिली सबके साथ. फिर मेरी वाइफ और बेटी मेरी और मदर इन लॉ वो चली गई जिनीवा दुबई से. मैं दुबई में एक दिन ठहरा. वहाँ पे मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, उसके साथ थोड़ा आई स्पेंड सम टाइम, और रात को फिर फ़्लाइट लेके तो सारी रात फ्लाई करके सुबह सवेरे टोरंटो पहुँच गए. तो ये थी जी पाकिस्तान की दास्तान. बहुत ही खूबसूरत ट्रिप रहा, बहुत ही ज़्यादा मैंने एंजॉय किया. हाईलाइट मेरी जो उसकी थी वो ऑब्वियसली मीटिंग ऑल माय ओल्ड फ्रेंड्स, मीटिंग माय फैमिली, बट देन मीटिंग माय यूट्यूब फैमिली. आप लोगों से पर्सनली मिलके मुझे बहुत ही मज़ा आया यार. आई मीन बहुत सारे वो उनके साथ मैं रेगुलरली इंटरेक्ट तो करता हूँ थ्रू द कमेंट सेक्शन, बट व्हेन यू पुट अ फेस टू द नेम एंड यू एक्चुअली मीट देम, it was wonderful. Thank you everyone for coming out. मैं तो बड़ा हैरान हुआ. मैं ये सोच रहा था कि जी कौन आएगा मुझसे मिलने के लिए, and why would they come? I don't see any reason why somebody would find me interesting enough कि जी वो आके इतना टाइम निकाले अपने बिजी उसमें से. लेकिन आप लोगों ने निकाला. I'm the richer for it. I really enjoyed it. Thank you very much, each one of you, for coming out and for meeting. और इसी तरह ये सिलसिला जारी रहेगा. मैं कह रहा हूँ आपसे कि मुझे इस YouTube की जर्नी के अंदर सबसे बेस्ट चीज़ जो लगती है वो आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करना लगता है. तो ये कम्युनिटी डेवलप हो रही है जो मुझे बहुत ही, इट मेक्स मी रियली हैप्पी. तो इसके साथ ही आज का एपिसोड कंक्लूड करते हैं. आई होप आपको ये एपिसोड अच्छा लगा. वंस अगेन माय अपॉलॉजीज़, मैं इतनी देर तक गायब रहा. अब जो है तो नेक्स्ट एपिसोड में मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा किस तरह तैयारी हूँ. मैं सीज़न 2 की कर रहा हूँ. RV को मैंने जो है तो दोबारा से वो किया, उसमें कुछ जो है तो सरप्राइजेज आए हैं. इन द नेक्स्ट एपिसोड आई विल टेल यू व्हाट द सरप्राइजेज आर. बट बहरहाल वी आर ऑन स्केड्यूल. और व्हाट, आई होप कि आप लोग चैनल के साथ जुड़े रहेंगे. अपने दोस्तों को इनवाइट कीजिएगा प्लीज़. सीज़न 2 आप बहुत ही एंजॉय करेंगे. मैरीटाइम्स बहुत ही खूबसूरत इलाका है. एंड आई होप कि जब मैं आपके साथ शेयर करूंगा उसे, आपको उतना ही मज़ा आएगा जितना मुझे देखने में आएगा. ठीक है, तो आपसे नेक्स्ट एपिसोड में मुलाकात होगी. मेरे साथ टाइम गुजारने का बहुत बहुत शुक्रिया. खुदा हाफिज़.